हेलो फ्रेंड्स, व्हाट इज द वेंटिलेटर? वेंटिलेटर क्या है? ए वेंटिलेटर इज अ मशीन दैट हेल्प योर ब्रीथ व्हेन आर यू सिक एंड इंजर्ड or sedative for an operation. It pump oxygen rich air into your lungs. It is also help your breathe out of carbon dioxide, a harmful waste gas your body need to get rid of. Okay? वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन होती है जो आपको तब सांस लेने में मदद करती है जब आप बीमार होते हैं या घायल हो जाते हैं या किसी ऑपरेशन के लिए नशा दिया जाता है। ये आपके फेफड़ों में ऑक्सीजन युक्त हवा पंप करती है और जब शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो उसको बाहर निकालने में भी मदद करती है। कार्बन डाइऑक्साइड एक हानिकारक अपशिष्ट गैस होती है जिसे आपके शरीर से छुटकारा पाने की आवश्यकता होती है।